हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। अगर आपके पास वन प्लस नोट 2 का फ़ोन है और उस पर एक बहुत ही अच्छा फीचर है रिकॉर्डिंग का, लेकिन बहुत सारे लोगों को इसमें एक प्रॉब्लम आ रही है कि जब वो रिकॉर्डिंग कर रहे हैं तो जो वन प्लस का फ़ोन है उनका उसमें रिकॉर्डिंग तो स्क्रीन को रिकॉर्ड तो कर रहा है, लेकिन जो उसमें वो वॉइस दे रहे हैं उसको वो वॉइस ओवर जो वॉइस है उसको रिकॉर्ड नहीं कर पा रहा है। स्क्रीन रिकॉर्ड हो रही है लेकिन वॉइस रिकॉर्ड नहीं हो रही। तो इसी वीडियो में हम जानेंगे कि किस तरीके से इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हम करेंगे। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर करना। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो कमेंट में ज़रूर कहना कि आपको वीडियो कैसी लगी है। चलो वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, ये हमारा फ़ोन है, इसमें जो वीडियो है वो रिकॉर्ड नहीं हो पा रही है, मतलब वीडियो स्क्रीन रिकॉर्ड हो रही है लेकिन उसमें जो हम वॉइस कर रहे हैं वो रिकॉर्ड नहीं हो पा रही है। तो उस प्रॉब्लम को हम कैसे सॉल्यूशन करेंगे आज इस वीडियो में हम जानेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम वीडियो रिकॉर्ड करके दिखाते हैं और बताते हैं कि प्रॉब्लम क्या है। तो ये इसमें यहाँ पर जाएंगे हम, स्क्रीन रिकॉर्डिंग वाला ये ऑप्शन है, ये वाला, तो हम इसमें स्क्रीन रिकॉर्ड करेंगे और यहाँ पर स्टार्ट नाउ का ऑप्शन है तो स्टार्ट नाउ पर चले जाएंगे और यहाँ पर अब रिकॉर्डिंग स्टार्ट करेंगे और देखेंगे कि प्रॉब्लम है क्या। हेलो, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। देखते हैं इसमें हमारा रिकॉर्डिंग हुआ है या नहीं है। स्क्रीन को तो रिकॉर्ड कर रहा है लेकिन वो इसको ये रिकॉर्ड नहीं कर रहा है। चलो देखते हैं पहले। तो ये हमारा आ गया, तो देखिए आप, ये वीडियो चल रही है लेकिन इसमें वॉइस रिकॉर्ड नहीं हुई। तो चलो इस प्रॉब्लम का हम सॉल्यूशन बताते हैं आपको कैसे करना है, ठीक है। सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको अपनी सेटिंग में जाना है, फ़ोन की सेटिंग में जाना है। तो फ़ोन की सेटिंग ये रही, यहाँ पर हम गए, इस पर क्लिक किया, उसके बाद हमने ऐप लिस्ट में जाना है। ऐप मैनेजमेंट में जाएंगे, यहाँ पर टॉप में लिखा है ऐप लिस्ट पे जाएंगे। उसके बाद ये थ्री डॉट्स आपको दिख रहे होंगे, थ्री डॉट्स, इन पर क्लिक कर देंगे। थ्री डॉट्स पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर लिखा आया शो सिस्टम पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर सर्च करेंगे स्क्रीन रिकॉर्डर, यहाँ पर आ गया, ये स्क्रीन रिकॉर्डर सेकंड नंबर वाला है, तो ये आ गया है। उसके बाद यहाँ पर हम परमिशन पर चेक करेंगे और यहाँ पर देखिए जो परमिशन है उनको हमने परमिशन यहाँ पे जो हम सब माइक्रोफोन, फ़ोन, स्टोरेज, इन तीनों को परमिशन एलो कर देना है, तभी जाके हमारा रिकॉर्ड होगा। तो इसको हमने एलो कर दिया, फ़ोन वाले को भी एलो कर दिया एंड स्टोरेज को भी हमने एलो कर दिया, ठीक है। और अब क्या करेंगे, हम स्क्रीन रिकॉर्डर पे जाएंगे, यहाँ पर स्टार्ट नाउ करेंगे। यहाँ पर जो सेटिंग का ऑप्शन है स्क्रीन रिकॉर्डर पे, उस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर देखिए आप, यहाँ पर मैं यहीं पे, यहाँ पर हम अगर हमें वीडियो सिर्फ स्क्रीन को रिकॉर्ड करना है और आवाज़ को रिकॉर्ड नहीं करना है तो नो ऑडियो पे जाएंगे। दूसरा, अगर हमने इस फ़ोन का जो इंटरनल अगर कोई वीडियो चल रही है उसको रिकॉर्ड करना है, उसकी आवाज़ को रिकॉर्ड करना है तो इंटरनल वीडियो पे जाएंगे। और अगर आपको हमारी जैसे मैं अभी बोल रहा हूँ उस चीज़ को रिकॉर्ड करना है तो आपको माइक्रोफोन ऑडियो, इस पर हम क्लिक करेंगे। तो जो हम जैसे बोलेंगे, वीडियो जैसे चल रही है तो उसके साथ साथ हमारा जो वॉइस है वो भी रिकॉर्ड हो जाएगा। तो हमने इस पर क्लिक कर देना है, ठीक है। अब हम देखते हैं कि हुआ है कि नहीं है। चलो, अब जैसे कि अब स्क्रीन रिकॉर्ड हो रहा है, 4-5 सेकंड हो गए हैं, तो चलो अब इसको बंद कर देते हैं और चेक करते हैं कि रिकॉर्ड हुआ है या नहीं है, ठीक है। और चलो, अब जैसे कि अब स्क्रीन रिकॉर्ड हो रहा है, देखिए सर, देखिए हो रहा है, सेकंड हो गए हैं, तो चलो अब हमारा जो प्रॉब्लम है उसका सॉल्यूशन मिल गया है और ये ऑडियो भी अब इसको रिकॉर्ड कर पा रहा है, जो हम बोल रहे हैं उसको भी रिकॉर्ड कर रहा है स्क्रीन रिकॉर्डिंग के साथ साथ। तो आपको हमारी वीडियो कैसी लगी, प्लीज़ अगर आपको अच्छी लगी हो तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और कमेंट में अपनी राय ज़रूर देना कि वीडियो कैसी लगी। थैंक यू।